नमस्कार, एजुकेशन टी इस यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। टी मीन्स ट्रिक्स, टिप्स, टेक्निक्स एंड टैलेंट। स्पोकन इंग्लिश कोर्स डे 20। आज हम सीखेंगे सी को कब क पढ़ते हैं और कब स। सी को कब च पढ़ते हैं और कब श। आपकी जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों कि सी के कुल 4 साउंड्स होते हैं, क, स, च और श। फॉर एग्जाम्पल, कार, सिटी, चैट एंड शिप। देखिए, ये चारों जो वर्ड है इनकी स्टार्टिंग से हुई है, लेकिन इनका उच्चारण अलग अलग अक्षरों से हो रहा है। जैसे फर्स्ट क से, सेकंड स से, थर्ड च से और फोर्थ श से। लेकिन ऐसा क्यों? हम कैसे जाने कब हमें सी को क पढ़ना है और कब स, कब हमें सी को च पढ़ना है और कब श? तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम यही जानेंगे कि कब हमें सी को क्या प्रोनाउंस करना है। आज का वीडियो देखने के बाद आपको ये कंफ्यूजन नहीं रहेगा। आप आसानी से समझ पाएंगे कि कब आपको क्या प्रोनाउंस करना है। तो आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग बनेगा दोस्तों। वीडियो पूरा देखिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो चलिए अब शुरू करते हैं आज का ये इंटरेस्टिंग वीडियो। सबसे पहले हम देखते हैं कि सी को स कब पढ़ते हैं। जब किसी शब्द में सी के बाद ई, आई और वाई ये लेटर्स आते हैं, तब हम सी को स पढ़ते हैं। ठीक है दोस्तों, ध्यान से सुनिए एक बार फिर से। जब किसी शब्द में सी के बाद ई, आई और वाई ये लेटर्स आते हैं, तब हम सी को स पढ़ते हैं। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल देखिए, यहाँ पे सी के बाद जब ई आया है तो वर्ड बन रहा है सेंटर, नाइस। इन वर्ड में सी के बाद ई है और इसलिए हम यहाँ पे सी का उच्चारण स कर रहे हैं और ये बिल्कुल करेक्ट है। साथ साथ सी के बाद जब आई आता है तो बनेगा सिटी, सर्कल। यहाँ पे भी सी का उच्चारण स हो रहा है। और जब सी के बाद वाई आता है तो साइकिल, स्पाइसी। यहाँ पे भी सी का उच्चारण स हो रहा है। तो आप अच्छे से ध्यान में रखिए, जब कभी किसी भी वर्ड में सी के बाद ई, आई और वाई आता है तो बेझिझक आप उसे स प्रोनाउंस करें, वो बिल्कुल सही होगा। ठीक है, समझे अच्छे से? तो अब आगे देखते हैं कि सी को हम क कब पढ़ते हैं। जब किसी शब्द में सी के बाद ई, आई, वाई और एच के अलावा कोई भी लेटर आता है तो हम सी को क पढ़ते हैं। फिर से एक बार ध्यान से सुनिए, जब किसी शब्द में सी के बाद ई, आई, वाई और एच के अलावा कोई भी लेटर आता है तो हम सी को क पढ़ते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखिए, कार, कैट, क्लैप, क्लाइंब, कॉफी, कम, क्रीम, क्राई, कप, करली। यहाँ पे जो वर्ड आपको दिए हैं उन सभी वर्ड में सी के बाद कहीं पे भी ई, आई, वाई या एच नहीं है। उसके अलावा जो लेटर्स आते हैं वो यहाँ पे सी के बाद है। इसीलिए जब ऐसा हो कि सी के बाद ई, आई, वाई और एच नहीं है तो आप बेझिझक उसे क प्रोनाउंस कर सकते हैं। ठीक है, अब आपको ये भी समझ में आया कि सी को हम कब क प्रोनाउंस करते हैं। अब आगे देखते हैं सी को च और श कब प्रोनाउंस करें।
जब किसी शब्द में सी के बाद एच लेटर आता है, ठीक है, जब किसी शब्द में सी के बाद एच लेटर आता है, तब हम सी को कुछ शब्दों में च, कुछ शब्दों में श और कुछ शब्दों में क पढ़ते हैं। ठीक है, अब कब इन शब्दों को क पढ़े, च पढ़े या श, इसका कुछ खास रूल हम नहीं बता सकते, लेकिन इसकी हमें प्रैक्टिस करनी होगी, तब जाके हम आसानी से समझ पाएंगे कि कब इसका प्रोनाउंसिएशन हम च करें या श। फॉर एग्जाम्पल देखिए, फर्स्ट लाइन में चैट, चिली, चार्ट, इन तीनों एग्जाम्पल में सी के बाद एच आ रहा है और इसका प्रोनाउंसिएशन च इस अक्षर से हो रहा है। उसी तरह सेकेंड लाइन में शेफ, मशीन, पैराशूट, इन एग्जाम्पल्स में सी का प्रोनाउंसिएशन हम श ऐसा कर रहे हैं। आगे के एग्जाम्पल केमिस्ट, स्कूल, अंकल, इन एग्जाम्पल्स में हम सी का उच्चारण क कर रहे हैं। इस तरह जब सी के बाद एच आता है तो कभी कभी उसका उच्चारण च होता है, कभी कभी श और कभी कभी क। ठीक है दोस्तों, इस तरह आज हमने 4 साउंड्स ऑफ सी सीखे और हमें ये पता चल गया कि हम कब सी का प्रोनाउंसिएशन क्या करें। तो दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। साथ ही साथ अगर आपके कोई सुझाव हो तो वो भी आप हमें इंस्टाग्राम के द्वारा भेज सकते हो। हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। और हाँ, आपके द्वारा बहुत से कमेंट्स हमें ऐसे मिल रहे हैं कि मैम ये वीडियोस मराठी में बनाइए। अगर आपको भी ये वीडियोस मराठी में चाहिए तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपके द्वारा ऐसे कमेंट्स हमें मिलते हैं तो हम आपके लिए मराठी वीडियोस ज़रूर बनाएंगे। तब तक हमारे द्वारा अपलोड किए जाने वाले ये हिंदी वीडियोस आप ध्यान से देखिए और अगर आपको कुछ कंफ्यूजन हो तो हमें कमेंट करके बेझिझक आपके क्वेश्चन पूछिए, हम उसके जवाब ज़रूर देंगे। और अब इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी लोग अंग्रेजी भाषा की बारीकियों को जान सके और सबके लिए अंग्रेजी आसान बन जाए। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाइए ताकि हमारे द्वारा अपलोड किए जाने वाले सभी वीडियोस के अपडेट आपको वक्त पे मिले और आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद।